नमस्कार मित्रों, आप सभी का फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल वाईटी कंपटीशन ऑफिशियल पर। आज से अपन बात करेंगे राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी 2023 के बारे में। जिस आपका एग्ज़ाम हो चुका है, अब आपके जो नेक्स्ट एग्ज़ाम होने वाला है वो होगा टाइपिंग व दक्षता परीक्षा। ठीक है, तो टाइपिंग की आप सभी अभी से तैयारी स्टार्ट कर दो। ठीक है, क्योंकि टाइपिंग करने का आपको टाइम मिलेगा नहीं, और जितना टाइम मिलेगा उसमें आप इतना अच्छा सीख नहीं पाओगे। ठीक है, तो आज मैं आपको टाइपिंग और दक्षता परीक्षा के बारे में बता देता हूँ। क्या होती है टाइपिंग, कैसे सीखे, कहाँ से सीखे, कितने नंबर की आएगी, किस किस सब्जेक्ट में होती है, किस किस सब्जेक्ट में नहीं होती है। ठीक है, तो देखो, जो जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जो पहले से जुड़े हुए हैं वो भी अब डेली वीडियो देखना स्टार्ट कर दें और टाइपिंग स्टार्ट कर दें। ठीक है, क्योंकि इफिशिएंसी टेस्ट की तैयारी इसी चैनल पे आज से डेली करवाएंगे, और टाइपिंग से संबंधित आपके जो भी इशू है, जो भी बातें हैं, वो सारी वीडियो के जरिए आपको बता दी जाएगी। ठीक है, तो अपन बात कर रहे हैं राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी 2023 की। ठीक है, टाइपिंग व दक्षता परीक्षा, टाइपिंग व दक्षता परीक्षा। ठीक है, तैयार हो सब? तो देखो, आपके एक तो टाइपिंग होगी एग्जाम होने के बाद, और एक क्या होगा, इफिशिएंसी टेस्ट। टाइपिंग में आपसे कंप्यूटर पे टाइपिंग करवाई जाएगी, और इफिशिएंसी टेस्ट में क्या होता है, माइक्रोसॉफ्ट पे कुछ चीज़ें करवाई जाती है जो मैं आपको बता दूंगा। तो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप सभी को पता है कि लिखित परीक्षा के बाद आपका टाइपिंग टेस्ट और दक्षता परीक्षा होगी। ठीक है, तो आप सभी को पता है कि अब क्या होने वाली है। लिखित परीक्षा आपकी हो चुकी है 12 और 19 मार्च को। अब आपके टाइपिंग और दक्षता परीक्षा होगी। ठीक है, टाइपिंग एंड इफिशिएंसी टेस्ट कैसे कैसे होगी। देखो, आपके दो पेपर होंगे। पेपर कितने होंगे आपके टाइपिंग और इफिशिएंसी टेस्ट के? दो पेपर। एक पेपर होगा, उस पेपर में तो आपके क्या होगा, गति परीक्षा, और दूसरे पेपर में दक्षता परीक्षा। तो फर्स्ट पेपर में जो गति परीक्षण होगा, यानी कि आपके टाइपिंग टेस्ट होगा। ठीक है, स्पीड टेस्ट, जिसमें आपसे टाइपिंग करवाई जाएगी, आपकी गति को मापा जाता है इसमें। और सेकंड पेपर जो होगा वो होगा दक्षता परीक्षा, यानी कि इफिशिएंसी टेस्ट। ठीक है, तो दो पेपर होंगे आपके टाइपिंग और इफिशिएंसी टेस्ट। ठीक है, फर्स्ट पेपर की अपन बात करेंगे। फर्स्ट पेपर है आपके स्पीड टेस्ट, यानी कि टाइपिंग टेस्ट। अब टाइपिंग आपके कौन कौन सी भाषा में होगी और कितने कितने नंबर की होगी, कितना टाइम मिलेगा। तो देखो, एक तो आपके हिंदी में और एक आप अंग्रेजी में। हिंदी और अंग्रेजी दोनों में होगी। हिंदी में भी आपके 5 मिनट की टाइपिंग करवाई जाएगी। ठीक है, और इंग्लिश में भी आपके 5 मिनट की टाइपिंग करवाई जाएगी। कितने कितने नंबर की होगी? देखो, आपके हिंदी की जो 5 मिनट की टाइपिंग होगी वो 25, अधिकतम अंक कितने अंक की होगी, वो 25 अंक की। ठीक है, तो ये आपके भाषा, समय और अधिकतम अंक दिए हुए हैं। हिंदी में आपके 5 मिनट की टाइपिंग होगी 25 अंक की, और अंग्रेजी में भी 5 मिनट की टाइपिंग होगी 25 अंक की। यानी कि टोटल जो आपके टाइपिंग होने वाला है वो होगा आपके 50 नंबर का। ठीक है, हिंदी में 5 मिनट की टाइपिंग 25 अंक की, अंग्रेजी में 5 मिनट की टाइपिंग 25 अंक की। ठीक है, 25 अंक की, यानी कि टोटल आपके 50 नंबर का टाइपिंग टेस्ट होगा। अब कम से कम आपको कितने अंक लाना जरूरी है, तो भी बता देता हूं मैं आपको। देखो, ST SC और PH कैंडिडेट के लिए कितने अंक लाना जरूरी है, 20 मार्क्स। ठीक है, कितने मार्क्स लाना जरूरी है, 20 मार्क्स। ठीक है, और अदर कैंडिडेट, इसके अलावा जो दूसरे कैटेगरी के विद्यार्थी हैं उनको कितने अंक लाना अनिवार्य है, 22.50, यानी कि 22.5 मार्क्स। ठीक है, किसमें, टाइपिंग में। 50 में से 20 मार्क्स और 22.5 मार्क्स आपको फर्स्ट पेपर में लाना आवश्यक है। ठीक है, आ गया समझ में? तो आपके टाइपिंग होगी हिंदी और अंग्रेजी में, 5-5 मिनट की आपकी टाइपिंग होगी, और 25-25 नंबर की हिंदी और इंग्लिश में, दोनों में टोटल मिला के 50 नंबर की आपके टाइपिंग टेस्ट होता है, जिसमें से 20 मार्क्स ST SC और PH कैंडिडेट को लाना आवश्यक है, और 22.5 मार्क्स अदर कैंडिडेट को लाना आवश्यक है। ठीक है, ये तो मिनिमम है। उसके बाद दूसरा पेपर होता है आपके दक्षता परीक्षा का। दूसरा पेपर कौन सा होता है, उसी दिन होता है, उसी टाइम पे होता है। ठीक है, दूसरा पेपर होता है आपके दक्षता परीक्षा, यानी कि इफिशिएंसी टेस्ट। भाषा की बात करें तो किस किस में होगा ये, हिंदी या अंग्रेजी? तो देखो, इसमें कोई दे नहीं रखा आपके सिलेबस में, हिंदी या अंग्रेजी हो सकता है, हिंदी में भी पूछ ले और
अंग्रेजी में भी पूछ ले, वो मैं आपको दोनों में ही तैयारी करवाऊंगा। ठीक है, आप इफिशिएंसी टेस्ट के लिए बेफिक्र रहिए, नो टेंशन रहिए, आपके पूरे मार्क्स आएंगे। और ये आपके कितने मिनट का होगा? 10 मिनट का। जैसे 5-5 मिनट की टाइपिंग होती है, वैसे ही आपके टोटल 10 मिनट का इफिशिएंसी टेस्ट होगा। ठीक है, अधिकतम कितने अंक का होगा? तो देखो, आपके हिंदी और इंग्लिश की जो टाइपिंग थी वो 25-25 नंबर की थी, लेकिन ये पूरा एक ही टेस्ट होगा, इफिशिएंसी टेस्ट, जो कि 50 नंबर का होगा। यानी कि टोटल मिला के जो आपके सेकंड पेपर होता है, फर्स्ट और सेकंड पेपर मिला के, वो 100 नंबर का होता है। जो सेकंड फेज होता है कितने नंबर का होता है? 100 का। जिसमें से 50 में से आपको 20 मार्क्स लाना जरूरी है, और अदर कैंडिडेट को वही 22.5 मार्क्स लाना जरूरी है दोनों पेपर में। ठीक है, तो टाइपिंग टेस्ट में भी 22.5 मार्क्स कम से कम लाने हैं, और इफिशिएंसी टेस्ट में भी 50 में से 22.5 मार्क्स लाने जरूरी है। ठीक है, इससे कम लाए तो आप क्वालिफाई नहीं होंगे, इससे ज़्यादा आप ला सकते हो, 50 में से 50 भी ला सकते हो। ठीक है, तो इफिशिएंसी टेस्ट में प्रत्येक बंदा 50 में से 50 मार्क्स लाता है, तो वो मैं आपको तैयारी करवाऊंगा और आप भी इतने ही मार्क्स प्राप्त कर पाओगे। तो आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, हिंदी 5 मिनट 25 अंक, अंग्रेजी 5 मिनट 25 अंक टाइपिंग होगी, यानी कि टोटल 50 अंक की आपके टाइपिंग होने वाली है, और 10 मिनट का आपके टेस्ट होने वाला है, हिंदी और अंग्रेजी का टाइपिंग टेस्ट। ठीक है, तो आ गया होगा समझ में। 25 और 25 मिला के 50 अंक की आपके टाइपिंग होगी, और 50 अंक के आपके इफिशिएंसी टेस्ट होगा। कितने अंक का होगा? 50 अंक का। यानी कि टोटल आपके जो सेकंड पेपर होता है टाइपिंग और इफिशिएंसी टेस्ट का, वो 100 मार्क्स का होता है। ठीक है, तो समझ में आ गया होगा आपको सारा सिलेबस। ये सिलेबस आपके नोटिफिकेशन में दिया हुआ है, उसी से ये लिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट है टाइपिंग से संबंधित जानकारी। देखो, ये चीज़ें मैंने आपको बता दी। पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड होता है, जिसमें सबसे पहले आपके टाइपिंग होगी। तो टाइपिंग से पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बता देता हूँ। टाइपिंग से संबंधित जानकारी में सबसे पहले है, आपकी टाइपिंग हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषा में होगी। ठीक है, ये याद रखना है। किस किस में होगी आपकी टाइपिंग? हिंदी और अंग्रेजी में। 5-5 मिनट की होगी, और 25-25 अंक की होगी। ठीक है, जो कि मैंने आपको पहले भी बता दिया। नेक्स्ट है, हिंदी में फ़ॉन्ट रहेगा। हिंदी में कौन सा फ़ॉन्ट रहेगा टाइपिंग के लिए? कुर्तीदेव 10। ठीक है, कुर्तीदेव 10। नेक्स्ट है, हिंदी में आपका फ़ॉन्ट कुर्तीदेव 10 हो गया। और अंग्रेजी में कौन सा फ़ॉन्ट रहेगा? तो देखो, अंग्रेजी टाइपिंग में आपका फ़ॉन्ट रहेगा कैलिबरी। ठीक है, कौन सा रहेगा? कैलिबरी। तो ये फ़ॉन्ट भी आपको याद रखना है। आपकी टाइपिंग हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषा में होगी। हिंदी में फ़ॉन्ट रहेगा कुर्तीदेव 10, और अंग्रेजी में फ़ॉन्ट रहेगा कैलिबरी। ठीक है, टाइपिंग दोनों भाषा की मिलाकर आपके कुल 25-25 यानी कि 50 अंक की होगी। जो आपके टोटल टाइपिंग होने वाली है, वो कुल कितने अंक की होने वाली है? 50 अंक की। ठीक है, 25 अंक की हिंदी में, और 50 और 25 अंक की, माफी चाहूँगा, 25 अंक की अंग्रेजी में। ठीक है, 8000 की पर आवर आपकी स्पीड होनी चाहिए। स्पीड कितनी होनी चाहिए आपके टाइपिंग में? तो देखो, 8000 की पर आवर, यानी कि 1 घंटे में आपको 8000 की डिप्रेस करनी है, दबानी है, टाइप करनी है। ठीक है, इसको भी मैं आपको समझाऊंगा अभी आगे। आगे है, आसान शब्दों में कहा जाए तो लगभग आपकी टाइपिंग स्पीड 28 वर्ड प्रति मिनट होनी चाहिए। ठीक है, 8000 की पर आवर का मतलब होता है, आपकी 1 मिनट में यदि वर्ड पर मिनट में स्पीड देखें तो 28 की आपकी स्पीड होनी चाहिए, 28 वर्ड पर मिनट। ठीक है, नेक्स्ट है, लेकिन आपको तैयारी करनी है दोनों भाषा, हिंदी और इंग्लिश में, कम से कम 40 वर्ड प्रति मिनट। ठीक है, जो आपकी टाइपिंग की स्पीड मिनिमम इसने मांगी है, वो है लगभग आपके 28 वर्ड पर मिनट। ठीक है, 8000 की पर आवर के हिसाब से आपकी स्पीड 28 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। ठीक है, इससे कम नहीं होनी चाहिए, नहीं तो आप क्वालिफाई नहीं कर पाओगे। लेकिन जो आपकी तैयारी करनी है आपको दोनों भाषाओं में, हिंदी में भी और इंग्लिश में, वो कितने वर्ड पर मिनट की करनी है? कम से कम 40 वर्ड पर मिनट की आपकी तैयारी प्रत्येक स्टूडेंट की होनी चाहिए। तब जाके आप आराम से वहाँ 28 वर्ड पर मिनट या इससे ज़्यादा की स्पीड दे सकते हो। यदि इससे कम की स्पीड आपने दी, क्योंकि वहाँ स्पीड की जब टाइपिंग करते हैं तो घबरा जाते हैं, और घबराने के कारण जो स्पीड अपन ने यहाँ सीखी है वो स्पीड वहाँ पे अपन दे नहीं पाते। ठीक है, तो आपको ज़्यादा तैयारी करनी है, ताकि आपकी वहाँ किसी गलतीवश कोई स्पीड कम भी हो जाती है तो आप 28 से कम ना जाओ। ठीक है, तो 40 की तैयारी आपको हिंदी में करनी है, और 40 की तैयारी आपको इंग्लिश में करनी है। ठीक है, 40 वर्ड पर मिनट इंग्लिश की टाइपिंग, और 40 वर्ड पर मिनट हिंदी की टाइपिंग आपको आनी चाहिए। ठीक है, तभी आप 8000 की पर आवर आराम से कर पाओगे। वो भी मैं आपको समझाऊंगा। 8000 की पर आवर
उसका मतलब क्या होता है वो आगे बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। लेकिन आपको तैयारी करनी है दोनों भाषा हिंदी व इंग्लिश में कम से कम 40 वर्ड पर मिनट, ठीक है। 28 मिनिमम है वर्ड पर मिनट में बात करें तो, ठीक है। 1 मिनट में 28 शब्द आपको लिखने हैं, पर आपको तैयारी करनी है 1 मिनट में कम से कम 40 शब्द आपको लिखने हैं, टाइप करने हैं, ठीक है। आगे चलेंगे, आपको अंक मिलेंगे की बेस पर। किस बेस पे मिलेंगे आपको अंक? आपके वर्ड पर मिनट में वहाँ काउंटिंग नहीं होगी। देखो जो हाई कोर्ट एलडीसी है उसमें वर्ड पर मिनट पे वो काउंट नहीं करता, वो की पे काउंट करेगा, ठीक है। तो आपको अंक मिलेंगे की बेस पर। जैसे कि राम लिखा हुआ है तो राम में कितने की है? 3 की है, तो वो की बेस पर। जैसे कि उसने बोला है 8000 की पर हावर, 1 घंटे में यानी कि 60 मिनट में 8000 की के हिसाब से वो आपके 5 मिनट का काउंट करेगा। तो मैं आपको बता दूंगा कितना है। देखो आ जाते हैं, टाइपिंग स्पीड राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी के लिए कितनी होनी चाहिए, ठीक है। तो आपके टाइपिंग स्पीड राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी के लिए कितनी होनी चाहिए? तो देखो राजस्थान हाई कोर्ट के अनुसार 8000 की पर हावर, इसका फॉर्मूला क्या लिया है हाई कोर्ट ने? उसने लिया है 8000 की पर हावर, यानी कि की बेस पर आपकी काउंटिंग होगी, न कि वर्ड पर मिनट पर, ठीक है। तो ये भी ध्यान में रखना है। की का मैंने बता ही दिया, जैसे कि राम है तो राम एक शब्द है, वर्ड है ये, और इसमें 3 की है, ठीक है। तो आपकी की बेस पर काउंटिंग होगी। किस पर होगी? की बेस पर। यानी कि आपको 1 घंटे में 8000 की प्रेस करनी है, ये फॉर्मूला आपके यूज होगा। 1 घंटे में 8000 की आपको टाइप करनी है, ये फॉर्मूला आपके वहाँ पे लगेगा, ठीक है। तो आपको कितनी की 5 मिनट में टाइप करनी है वो अपन निकालेंगे, ठीक है। 1 घंटे में 8000 की यानी कि 60 मिनट में 8000 की आपको टाइप करनी है। 60 मिनट में कितनी? 8000 की टाइप करनी है, यानी कि 6 मिनट में कितनी की होती है? 800 की, ठीक है। 6 मिनट में 800 की, और 1 मिनट में कितनी निकलेगी? लगभग 133.34 की, ठीक है। तो ये निकलता है आपके 1 मिनट में 133.34 की आपको टाइप करना होगा, ठीक है। 5 मिनट का निकाला है, ये लगभग है, थोड़ा सा चेंज हो सकता है, 666 या 667, ठीक है। तो 5 मिनट में आपको 667, ठीक है, 667 की क्या करनी है? टाइप करनी है 8000 की पर हावर के हिसाब से। तो फर्स्ट फॉर्मूला आपके सामने आ जाता है, सीधा सा आंसर आपको मिल जाता है कि 5 मिनट में लगभग आपको 667 की क्या करनी है? टाइप करनी है। हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में कितनी की करनी है? 667 की, ठीक है। तो ये याद रखना है आपको, आपके की बेस पे काउंटिंग होगी, और आपको 5 मिनट में कितनी की काउंट करनी है? 667 की, ठीक है। आपको टाइप करनी है 5 मिनट में लगभग 667 की क्या करनी है? आपको टाइप करनी होगी, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश दोनों में अलग अलग। देखो हिंदी टाइपिंग करोगे उसमें भी 667 की आपको 5 मिनट में टाइप करनी है, और इंग्लिश में भी आपको 667 की टाइप करनी है 5 मिनट में, ठीक है। समझ में आ गया? और वर्ड पर मिनट के हिसाब से मैंने आपको बता ही दिया, कम से कम आपकी 27 वर्ड पर मिनट या 28 पर वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड होनी चाहिए, ठीक है। और की मैंने आपको बता दी, 5 मिनट में 667 की आपके टाइप होगी, जो आपको करनी है, मिनिमम है ये तो, ठीक है। इतनी की आपके सही निकलनी चाहिए, तब आपके पूरे में से पूरे नंबर मिल पाएंगे, ठीक है। आगे है, और यदि वर्ड प्रति मिनट यानी कि WPM में बात करें तो आपकी 1 मिनट में टाइपिंग स्पीड कितनी होनी चाहिए? अब देखो ये तो आपके की के हिसाब से था, मैं आपको वर्ड पर मिनट का भी बता देता हूँ। जैसे कि मैंने आपको बोला कि 28 वर्ड पर मिनट की आपकी स्पीड होनी चाहिए, तो कैसे होनी चाहिए, कैसे निकाला मैंने 28 पर वर्ड प्रति मिनट, ठीक है। तो देखो 5 मिनट में जैसा कि मैंने बताया निकला है 8000 की पर हावर के हिसाब से, 5 मिनट में 667 की, ठीक है। 5 मिनट में 667 की होती है, ठीक है, जो कि आपको टाइप करनी है, हिंदी में भी करनी है और इंग्लिश में भी इतनी की आपको टाइप करनी है। तो यदि औसतन एक शब्द में, जैसे कि राम में मैंने आपको 3 की बताई, तो आप औसतन एवरेज निकाल रहे हैं, एक शब्द में लगभग आपके 5 की मानते हैं। कितनी की मानते हैं? 5 की। यदि औसतन एक शब्द में लगभग 5 की मानते हैं, तो कितने शब्द बनते हैं आपके 667 की से? तो 667 की में 5 की का दे लेते हैं, जिसमें आपके वर्ड निकल जाएंगे कि आपके कितने वर्ड 5 मिनट में टाइप करने हैं, ठीक है। तो 667 की में 5 की का दे लेते हैं, क्योंकि एक की से अपन एक शब्द मान रहे हैं, ठीक है, और अपन को शब्द में ही
स्पीड निकालनी है तो 134 शब्द आपके निकलते हैं, यानी कि 5 मिनट में लगभग आपको 100 वर्ड 134 शब्द टाइप करने हैं। ठीक है, अब ये तो है आपके 5 मिनट के। यदि 1 मिनट की बात करें तो 1 मिनट में कितनी स्पीड होती है, ये 27 वर्ड पर मिनट की स्पीड होती है, क्योंकि 5 मिनट में आपको लगभग 134 शब्द या वर्ड क्या करने हैं, टाइप करने हैं। ठीक है, इन 134 शब्द या वर्डों में आपके 667 की बनती है, तो आप इसको की में गिन लो या वर्ड पर मिनट में गिन लो, कैसे भी गिन लो। टाइपिंग आपकी मैंने आपको बता दी कैसी होनी चाहिए। की में तो 667 की आपके 5 मिनट में होनी चाहिए, और ऐसे बात करें तो 134 शब्द आपको टाइप करने हैं वर्ड पर मिनट के हिसाब से। आपकी स्पीड 1 मिनट की 27 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। ठीक है, तो 134 शब्द आपको टाइप करने हैं, और शब्दों की बात नहीं करो, की बात करो, तो आपको 667 की क्या करनी है, टाइप करनी है 5 मिनट में। और 5 मिनट में शब्दों की बात करें तो 134 शब्द आपको टाइप करने हैं। तो इस फॉर्मूले को समझ लो आप। ठीक है, और आपको यदि ध्यान में रखना है ऐसे नॉर्मली कि अपने 1 मिनट में स्पीड कितने वर्ड पर मिनट की होनी चाहिए, तो 27 वर्ड पर मिनट। ठीक है, ये तो था फिक्स। अब आपका टारगेट क्या होना चाहिए, आपका टारगेट होना चाहिए 5 मिनट में 1000 की। 667 की जगह पे कितना होना चाहिए, 5 मिनट में 1000 की आपकी टाइप होना चाहिए। ठीक है, कम से कम टाइप हो मतलब है। फिर है 5 मिनट में 200 शब्द, कितने की जगह 5 मिनट में आपको 134 शब्द टाइप करने हैं। लेकिन जो आपका टारगेट होना चाहिए, आप 1 मिनट में कितने शब्द टाइप कर पाओ, 200 शब्द, यानी कि आपकी स्पीड होनी चाहिए 40 वर्ड पर मिनट की। ठीक है, 40 वर्ड पर मिनट। तो आपको 40 वर्ड पर मिनट की तैयारी करनी है, और वर्ड पर मिनट में नहीं गिनो तो 1000 की 1 मिनट में आपको टाइप करनी है, ऐसी आपको तैयारी करनी है। ठीक है, कम से कम टाइप होनी चाहिए ये तो। और जो इसको कर पाएगा, जो मैंने टारगेट दिया है आपको 5 मिनट में 1000 की, और 5 मिनट में 200 शब्द यानी कि 40 वर्ड पर मिनट के हिसाब से आपकी टाइपिंग होनी चाहिए हिंदी और इंग्लिश में, तो आप आराम से क्वालिफाई कर पाओगे, चाहे आप नए हो या पुराने हो। ठीक है, और ये प्रैक्टिस आज से ही स्टार्ट करनी पड़ेगी, क्योंकि आप नए नए सीखोगे तो वहाँ पे टाइप नहीं कर पाओगे, घबरा जाओगे। ठीक है, बहुतों के साथ होता है ऐसा। जब टाइपिंग होगी तब वो भी मैं बताऊंगा आपको, घबराना नहीं है, क्या करना है क्या नहीं करना। ठीक है, तो देखो मैंने बता दिया आपको। आसान शब्दों में कहा जाए तो लगभग आपकी टाइपिंग स्पीड 28 वर्ड प्रति मिनट होनी चाहिए, लेकिन आपको तैयारी करनी है कितने की, 28 वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड होनी चाहिए, लेकिन आपको तैयारी करनी है कम से कम 40 वर्ड पर मिनट। ठीक है, की बेस पे भी मैंने आपको बता दिया, और जो आपको अंक मिलेंगे वो की बेस पर ही मिलेंगे। ठीक है, यानी 10 मिनट में लगभग 700 यानी कि 1400 की टाइप होनी चाहिए। ये तो मैंने बनाया था आपको, अभी फॉर्मूला मैंने जो बताया वो आपको याद रखना है। ठीक है, 667 मैंने आपको बताया है। ठीक है, उसको मैंने 700 कर दिया। नेक्स्ट है, टाइपिंग में बैक स्पेस व डिलीट की का आप प्रयोग नहीं कर सकते। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है जब आप टाइपिंग सीखो। अभी से स्टार्ट कर देना टाइपिंग सीखना, बार बार बोल रहा हूँ मैं आपसे। तो उसमें आप बैक स्पेस और डिलीट की का प्रयोग नहीं कर सकते, यानी कि आपसे यदि कोई क्वेश्चन कोई शब्द गलत हो गया तो उसको बैक स्पेस से सही करना नहीं है, और डिलीट की से भी कोई चीज़ डिलीट नहीं करनी। जो टाइप हो गया वो हो गया, आपको आगे बढ़ना है, क्योंकि आपकी जो काउंटिंग होगी वो की बेस पे होगी, ना कि वर्ड बेस पे। ठीक है, नेक्स्ट है, दिव्यांग अभ्यर्थी जो हैं उनको एग्जाम मार्क्स के औसत अंक दिए जाएंगे। ठीक है, यानी कि जो दिव्यांग हैं, जो टाइपिंग नहीं कर सकते, उनको क्या किया जाएगा, उनको जो एग्जाम में जो अंक प्राप्त हुए हैं उसके एवरेज मार्क्स दिए जाएंगे, उनका टाइपिंग नहीं होगा दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए। ठीक है, 5 गुना अभ्यर्थियों को सिलेक्ट किया जाएगा, जो भी आपको क्वालिफाई करेंगे तो 5 गुना अभ्यर्थियों को सिलेक्ट किया जाएगा टाइपिंग और दक्षता परीक्षा के लिए। ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। और दिव्यांग व्यक्तियों का टाइपिंग और एफिशिएंसी टेस्ट नहीं होगा, उनको औसत अंक मिल जाएंगे। नेक्स्ट है, ये तो था आपके टाइपिंग टेस्ट, जो आपके हिंदी और इंग्लिश में 5-5 मिनट का होगा, यानी कि कुल 10 मिनट में 50 अंक का होगा। तो ये आपके टाइपिंग था। ठीक है, टाइपिंग की मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी है। बैक स्पेस का यूज़ नहीं होगा, डिलीट की का यूज़ नहीं होगा, कितनी आपकी स्पीड होनी चाहिए। ठीक है, 40 वर्ड पर मिनट की आपको तैयारी करनी है। ठीक है, वर्ड पर मिनट में आपसे वहाँ पूछा नहीं जाएगा, आपसे वहाँ की में पूछा जाएगा। ठीक है, तो आपके 5 मिनट में लगभग 1000 की क्या होनी चाहिए, टाइप होनी चाहिए। ठीक है, अब है टाइपिंग से संबंधित और कुछ भी जानकारी आपको चाहिए, या आप और कुछ जानना चाहते हो, तो आप इस चैनल को विजिट कर सकते हो। देखो मैंने पहले भी इसी चैनल पर तैयारी करवाई थी,
इस चैनल पर पिछली बार भी टाइपिंग और दक्षता परीक्षा की तैयारी करवाई गई थी। ठीक है, आपको कोई भी जानकारी या टाइपिंग दक्षता परीक्षा से संबंधित चाहिए तो आप प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। ठीक है, तो देखो मैं आपको बता देता हूँ, यदि आपको और कोई जानकारी चाहिए टाइपिंग से संबंधित तो आप इस चैनल को विजिट कर सकते हैं, इसमें प्लेलिस्ट बनी हुई है। ठीक है, नेक्स्ट है दक्षता परीक्षा से संबंधित जानकारी। अब बात करेंगे अपन किसकी, टाइपिंग के बाद होती है आपके दक्षता परीक्षा। क्या होती है दक्षता परीक्षा, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं एफिशिएंसी टेस्ट। क्या कहते हैं, एफिशिएंसी टेस्ट। टाइपिंग का मैंने आपको बता दिया, फिर भी आपके कोई प्रश्न हो मन में तो पूछ लेना मुझसे। ठीक है, अब दक्षता परीक्षा आपके 10 मिनट की होगी और यही इसमें भी 50 अंक मिलेंगे। ठीक है, दक्षता आपके प्लस पॉइंट का काम करती है और आपका सिलेक्शन यही दक्षता परीक्षा करवाती है, क्योंकि ये 50 अंक लाना बहुत ही आसान है। आराम से यदि आप तैयारी करोगे, इसी चैनल पर मैं पूरी तैयारी करवाऊंगा तो आपको 50 में से 50 अंक आसानी से मिल जाएंगे। ठीक है, यदि आप अच्छे से सीख लेते हो तो 50 में से 50 अंक आपको आराम से मिल जाएंगे। ठीक है, दक्षता परीक्षा आपके सिलेक्शन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है और ये टाइपिंग से भी आसान होती है। ठीक है, टाइपिंग में तो आपको सीखना पड़ता है, इसमें इतना कोई लोड नहीं है, आराम से आप सीख सकते हो। इसमें आप 50 में से 50 अंक प्राप्त कर सकते हो। ठीक है, मेरे खुद के भी दक्षता परीक्षा में मैंने जब टाइपिंग एफिशिएंसी टेस्ट दिया था तो उसमें 50 में से 50 अंक मुझे मिले थे। मुझे नहीं, बहुत सौ को मिले थे। तो जो इसकी अच्छी तैयारी कर लेता है तो अच्छे अंक मिलते हैं। तो बात करेंगे अब दक्षता परीक्षा की, क्या होता है एफिशिएंसी टेस्ट। तो देखो ये आपके माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पर करवाई जाती है। किस पे करवाई जाती है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पर। ठीक है, जैसे वर्ड या पैराग्राफ को बोल्ड, इटालिक, अंडरलाइन करना आदि, ऐसे इसमें काम होते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे। ठीक है, दक्षता परीक्षा में क्या क्या होता है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड होता है और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे एडिटिंग करवाई जाती है, जैसे कि वर्ड या पैराग्राफ को बोल्ड करना, इटालिक करना, अंडरलाइन करना, टेबल फॉर्मेटिंग। वो मैं आपको सारा सिलेबस के अकॉर्डिंग पूरा 0 से हाई लेवल तक पढ़ाऊंगा, जहाँ तक आपका एफिशिएंसी टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट नहीं हो जाता है। ठीक है, देखो दक्षता परीक्षा में माइक्रोसॉफ्ट पर आपसे क्या करवाया जाता है। तो दक्षता परीक्षा का सिलेबस है आपके, एक तो फॉन्ट या टेक्स्ट फॉर्मेटिंग करवाई जाती है, पैराग्राफ फॉर्मेटिंग करवाई जाती है, पेज फॉर्मेटिंग करवाई जाती है, टेबल फॉर्मेटिंग करवाई जाती है और फॉर्मेटिंग ऑफ लेटर, डाटा चेंज, एड्रेस, ये करवाए जाते हैं। ठीक है, लेटर होता है। तो देखो फॉन्ट या टेक्स्ट फॉर्मेटिंग, यानी कि जैसे कोई शब्द है, राम है, रहीम है या कोई भी शब्द है, तो उसमें क्या करना है, जैसे वर्ड या दे रखा है तो उसको टेक्स्ट में बोल्ड करना है। बोल्ड यानी कि गहरा, इटालिक यानी थोड़ा सा टेढ़ा, अंडरलाइन यानी कि वर्ड के नीचे थोड़ी सी अंडरलाइन डालनी है। तो ऐसे फॉन्ट या टेक्स्ट फॉर्मेटिंग होती है, जो कि मैं आपको बढ़िया अच्छी तरीके से बता दूंगा। नेक्स्ट होता है पैराग्राफ फॉर्मेटिंग। देखो पैराग्राफ फॉर्मेटिंग में क्या होता है, कोई पैराग्राफ दिया हुआ है उसमें फॉर्मेटिंग करनी है। पेज फॉर्मेटिंग, जैसे कि ये पेज है, इसमें मैंने वाटरमार्क लगा रखा है वाईटी कंपटीशन ऑफिशियल, तो ऐसे पेज फॉर्मेटिंग होती है। ठीक है, उसके बाद टेबल फॉर्मेटिंग, टेबल होती है उसमें भी फॉर्मेटिंग करवाई जाती है, सेल को बड़ा छोटा करना। ठीक है, और उसके बाद आपके लास्ट में दिया हुआ है लेटर। लेटर में डाटा चेंज, एड्रेस, यानी कि एड्रेस को चेंज करना, डाटा को सही सेट करना, ये आपके लेटर फॉर्मेटिंग में होगा। तो ये भी मैं आपको करवा दूंगा। तो ये सारा सिलेबस है और सिलेबस के अकॉर्डिंग ही अपन कल से स्टार्ट करेंगे। ठीक है, आज सिर्फ मैंने आपको सिलेबस बताया है, क्या क्या है, क्या नहीं होता है, टाइपिंग क्या होता है, एफिशिएंसी क्या होता है। दक्षता परीक्षा के प्रश्न आपके हिंदी भाषा में पूछे जाएंगे। आपके पैराग्राफ हिंदी या अंग्रेजी किसी भाषा में आ सकते हैं। दक्षता परीक्षा में आपके प्रश्नों की संख्या लगभग 12 से 15 हो सकती है। ठीक है, तो ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी है। तो मित्रों ये थी आपके द्वितीय चरण की परीक्षा, जो कि लिखित परीक्षा में क्वालिफाई होने के बाद करवाई जाएगी, टाइपिंग और एफिशिएंसी टेस्ट। ठीक है, कल से स्टार्ट करेंगे दक्षता परीक्षा की तैयारी, शून्य से हाई लेवल तक अपन तैयारी करेंगे। ठीक है, जितनी भी आपसे पूछा जा सकता है सब कुछ कंप्लीट करेंगे। एफिशिएंसी की तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं अपन, तो कल से करेंगे ये, और 0 से हाई लेवल, यानी कि आपको नहीं पता होगा वहां से भी। सभी मित्रों से अनुरोध है कि आज के इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। जो इस चैनल पर नए हैं वो इस चैनल से जुड़ जाएं, क्योंकि आपके राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी के टाइपिंग और दक्षता परीक्षा की तैयारी इसी चैनल पर शुरू की जा रही है। ठीक है, धन्यवाद। तो मिलते हैं कल की क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।